रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? ठीक ठाक हो? तबीयत सही है? उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं आपको मोबाइल पर बताना चाहता हूँ कि आप मोबाइल से कैसे साउंड इफ़ेक्ट अपने वीडियो के लिए साउंड इफ़ेक्ट निकाल सकते हो। कोई भी साउंड इफ़ेक्ट, आप फ़नी वीडियो बना रहे हो या कोई भी कॉमेडी वीडियो बना रहे हो, तो उसके लिए आपको साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से निकालेंगे, आप कहाँ से लेंगे, वो भी कॉपीराइट फ्री। तो मैं आपको एक ऐसी जगह बताने जा रहा हूँ जो कॉपीराइट फ्री है, जहाँ से आप कोई भी साउंड निकाल कर कॉपीराइट फ्री अपनी वीडियो में लगा सकते हो। कोई भी फ़नी हो या कॉमेडी हो, कोई भी हो, तो आप कोई भी साउंड लगा सकते हो उसमें। तो आपको मैं आज बताने जा रहा हूँ। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले जाके चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबा दें, क्योंकि नई आने वाली नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके, और वीडियो की भी लाइक भी कर दें। तो मैं आपको बताने जा रहा हूं एक ऐसी जगह जहां पर कॉपीराइट फ्री आपको म्यूज़िक मिलेगा और साउंड इफेक्ट मिलेगा। उसमें आप कॉमेडी वीडियो बना रहे हो, उसमें भी आप लगा सकते हो। आप फ़नी वीडियो बना रहे हो तो उसमें भी आप लगा सकते हो। तो मैं आपको एक ऐसी अच्छी जगह बताने जा रहा हूँ जो कॉपीराइट फ्री है। उसमें कॉपीराइट फ्री है, कोई भी क्लेम नहीं आने वाला आपको। आप बेझिझक होकर अपनी वीडियो में वो साउंड इफेक्ट लगा सकते हो। तो आज मैं आपको मोबाइल से ही बताऊंगा, मोबाइल से आप कहां से निकाल सकते हो साउंड इफेक्ट, और कहां से डाउनलोड कर सकते हो, और कैसे भी डाउनलोड करोगे और कैसे निकालोगे, तो वो आपको मैं पूरा प्रोसेस आज बताने जा रहा हूँ। तो बने रहें हमारे वीडियो के साथ, क्योंकि वीडियो आपने स्किप कर दिया तो आप भूल जाएंगे कि आपने कहाँ से डाउनलोड करना है, कैसे निकालना है। तो आप वीडियो पूरा देखें, लास्ट तक देखें, तो मैं आपको पूरी तरह से बताता हूँ। तो अब हम टाइम वेस्ट किए बगैर चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन की तरफ। तो दोस्तों आओ मोबाइल की स्क्रीन की तरफ। तो दोस्तों हम आ चुके हैं मोबाइल की स्क्रीन की तरफ। तो आपको मैं वेबसाइट बताता हूँ। आप क्रोम ब्राउज़र को ओपन करें पहले, और इधर लिखें मिक्स MIX मिक्स KIT मिक्स कैट लिखें, और मिक्स कैट लिखने के बाद आप इसको गो कर दें, सर्च कर दें, तो ये आपकी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। और ये ऊपर वाली जो पहले वाली में वेबसाइट है उसको ओपन करें, क्लिक करें तो इस ओपन हो। अभी ये देखें, ये मिक्स कैट फ्री है, फ्री असिस्ट फॉर योर नेक्स्ट वीडियो प्रोजेक्ट। तो आपको इसमें हर किस्म की साउंड इफ़ेक्ट्स मिलती है जो कॉपीराइट फ्री है, आप किसी भी अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हो। तो ये अभी हम इधर सर्च करते हैं, ये देखें आप वेबसाइट है मिक्स कैट की। ये आपको फ्री कॉपीराइट फ्री के मिलते हैं साउंड इफ़ेक्ट्स, जो आपको कभी भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आने वाला है। तो हम इधर सर्च कर लेते हैं फ़नी। आप फ़नी साउंड इफ़ेक्ट लिखेंगे तो आ जाएंगे, वरना आप फ़नी लिख लेंगे फिर भी आ जाएंगे। तो ये नीचे आ चुके हैं फ़नी साउंड इफ़ेक्ट। तो इनमें अभी सर्विस का इशू, इसीलिए डाउनलोड का ऑप्शन नहीं आ रहा। ये कॉपीराइट फ्री है, तो आप इसमें कोई सा भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि अभी ये सर्च और ये थोड़ा सर्विस का इशू है, इसीलिए इन पे डाउनलोड का ऑप्शन नहीं है। तो ये आप देख सकते हो। और हम अभी सर्च करेंगे कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट्स। तो हम सर्च करते हैं COMADY कॉमेडी, SOUND साउंड, कॉमेडी साउंड। अच्छा, कॉमेडी साउंड सर्च करेंगे तो देखते हैं अभी कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट्स आते हैं या नहीं। तो ये आ चुके साउंड इफ़ेक्ट, तो इन पर भी अभी डाउनलोड का सिस्टम नहीं है। तो ये आप निकाल सकते हो, कॉपीराइट फ्री है, क्योंकि इसमें सर्विस चोरी होगी तो बाद में इनके नीचे डाउनलोड का आइकन नज़र आ जाएगा आपको, वहाँ से आप उसको क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। आप वहाँ से डाउनलोड करेंगे, आपकी गैलरी में आ जाएंगे, आपकी गैलरी में ये साउंड आ जाएंगे, आप किसी भी वीडियो में यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों आप इसी तरह से यूज़ कर सकते हो। तो अब हम फ़नी लिखते हैं, फ़नी साउंड कितने हैं। तो मैं आपको बताता हूँ, फ़नी साउंड आपको 65 मिलते हैं, 65 फ़नी साउंड मिलते हैं जो कॉपीराइट फ्री है। तो आप यहाँ से डाउनलोड करके अपनी वीडियो में डाल सकते हो फ़नी। तो ये देखें आप 65 आपको फ्री साउंड इफ़ेक्ट मिलते हैं फ़नी। तो ये नीचे आपको आइकन दिख रहा है,
ब्लैक में, ये इसको आप क्लिक करेंगे, आपको साउंड आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा, आपकी मोबाइल की गैलरी में सेव हो जाएगा। तो दोस्तों इसी तरह से आप इनको अपने मोबाइल में सेव कर सकते हो। तो अभी आप देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट कितने, आपको कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट 4500 से कुछ प्लस मिलते हैं। तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और अपने वीडियो में डाल कर सकते हो। तो आप देखिए कितने। तो आपको अगर हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक कर दे, और अब अगर आप इस चैनल पे न्यू है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन के बटन को ऑन कर दे, क्योंकि हर नई आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके।